मर्द लोग अपना जिस तरह से रोज रोज अपना करते ही रहता है, लेकिन उसको तो ध्यान में नहीं रहता है कि हमको रोज दिन पैदा नहीं करना है। अब महिलाएं पढ़ी रहती है तो उनको सब चीज का ज्ञान हो जाता है कि भाई कैसे हमको बचाएंगे। महिलाएं पढ़ेगी तभी ये पेंशन दर घटेगा। असली चीज तो वही है। और आजकल जब महिला नहीं पढ़ी हुई है, अब मर्द लोग अपना जिस तरह से रोज रोज अपना करते ही रहता है, लेकिन उसको तो ध्यान में नहीं रहता है कि हमको रोज दिन पैदा नहीं करना है। अब महिलाएं पढ़ी रहती है तो उनको सब चीज का ज्ञान हो जाता है कि भाई कैसे हमको बचाएंगे। इसमें एक कटाव है ये है दिव्या मेडिकल कॉलेज का नाम महारानी लाठी के नाम पर करने की कहाँ लाठी चार्ज पटना में लाठी चार्ज पटना में लाठी चार्ज